हेलो गाइज, आप सब मेरा पुराने टॉय का पिटारा देख सकते हैं। चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या है। जल्दी खोलो, जल्दी जल्दी जल्दी। इससे मैंने बहुत दिन से नहीं खेला है गाइज। है जल्दी, ये क्या सब है? कचड़ा है क्या? हाँ, कचरा जैसा लग रहा है। देखते हैं क्या क्या निकलता है। ये बिल्कुल ये खाली। खाली ये स्लेट है पुराना। स्लेट गंदा हो गया था। ये बॉक्स में ये क्या होगा पता बॉक्स नहीं, खोला ही नहीं अभी हमने, बाद में खोलेंगे इसको भी। और ये क्या है? पूरा फ्रिज गिरा है। के ओ, देखते हैं, पूरा देखते हैं क्या क्या निकलता है। कुछ कुछ टूटे फूटे भी है। हाँ, बहुत सारे टूटे फूटे हैं, ज़्यादातर टूटे फूटे मुझे लगते हैं। देखते हैं क्या निकलता है। जो जो वाह, जो जो पैकेट में है ना, वो सब एकदम अच्छे से है और टूटे फूटे नहीं है मुझे लग रहा है। देखते पर हैं। कुछ कुछ टूटे फूटे हैं मुझे लग रहा है। ये चलो थोड़ा सही इसको लग रहा है। खोलते हैं। नहीं, पहले और ये देखते प्लास्टिक है, मुझे लगा था कि हैं। वो इसमें कुछ कलर लगा था, ये देख कलर। पूरा लग गया, इतने फैल गए। चूहे ने टट्टी कर दिया होगा। चलो, देखो क्या वो क्या। वो क्या था? पिंक और वो WABCD ये सब वाला। है पिटारा। और देखो फ्रिज देखते हैं है इसमें कितना वो, काम का निकलता है। और कितना नहीं काम का। अब एक एक करके देखते हैं। वाह, ये कितना अच्छा ये मेकअप। मेकअप बॉक्स है। वाह, इसमें ग्रीन का सेट है, रेड का सेट है, ब्लू का सेट है और मेरा फेवरेट पर्पल का सेट है। बहुत 4 कलर का सेट है पर इसमें। इसे हम स्किन पे अप्लाई नहीं कर सकते, स्किन खराब हो जाएगी मुझे हम्म, लगता है। पर थोड़ा थोड़ा सा अप्लाई कर सकते हैं। और डॉल ये है डॉल का क्या? मेकअप के लिए सही है। चॉप। चॉपिंग बोर्ड। ये क्या था? पाइनएप्पल। पाइनएप्पल। ये बेलन। ये भी तो टूटे फूटे लग रहे हैं हाँ, मुझे। ये देखते भी। हैं, हाँ, ये भी कुछ टूटे काम का फूटे। तो मिल जाए। वाह, वाओ, ये क्या है? डायमंड। बीच में मेरी चाय की आवाज़ भी आ रही है क्या? ये है पैन, वाह, ये बहुत अच्छा जिसमें हम पेन है। सब पैनकेक बनाते हैं। यह भी है चॉपिंग बोर्ड। यह पॉपेट। ये आधा आइसक्रीम मैंने खा ली थी। सॉरी गाइस, आपके लिए मैंने नहीं छोड़ा। ये वाओ बैग, पर्पल हैंडबैग अच्छा है। पर्पल कलर का। आपको बहुत क्यूट ये लग रहा होगा। ये मुझे गिफ्ट मिला था गाइज, बहुत पहले है। बहुत पहले। हाँ, ये है डॉक्टर सेट। इसमें कुछ तो डॉक्टर का एक होना सेट चाहिए। हो। हाँ, ये क्या है? इसमें भी कलर लगा, इसके अंदर कलर लगा हुआ है मुझे लग रहा है। अंदर ऊपर से तो नहीं कुछ हुआ। ये डोरेमोन दिख रहा है। डोरेमोन, मेरा फेवरेट डॉल का ईयरिंग। कार्टून, जिसे मैं शाम दोपहर कभी भी देखती हूँ, पर डोरेमोन को भूलती नहीं हूँ। ये सब मोतिया है क्या? हाँ, ये सब मोतिया है। ये बटरफ्लाई शेप की बैग है कुछ। चलो देखते हैं और क्या क्या है। अब ये फैन है, पर इसमें बैटरी नहीं लग रहा है आई थिंक। ये है फ्रिज। वाह, ये है ये बहुत अच्छा है। प्यारा सा सुंदर सा घर, ये बहुत क्यूट लग रहा है हाउस। जिसमें आप सब भी रह सकते हैं। ये मुझे पसंद आया हाउस। ये है स्टार फ्रूट। स्टार फ्रूट। ये क्या है? फ्रेंच फ्राइज।
और क्या क्या है? फ्रिज। वाव इसमें कुछ है भी क्या? हाँ, वाव। ये इरेजर ओ सब तो नो, नए हैं, मतलब हम हमें सब तो उस चैनल पर दिखाना ही भूल गई थी इन दूसरे सब वाले वीडियो में, इरेजर को। हाँ, हम ये सब ने छुपा दो हुआ था, दो दो बनाया था, दो लेकिन ये दो सब नहीं। इरेजर का, एक पुराना एक नया, दोनों पर ये सब छुपा हुआ था अंदर, तो इसका नहीं बन पाया था। सब छुपा हुआ था। पर अच्छा था। आइसक्रीम। मैंने इसको चाट लिया। ये क्या, चॉकलेट चॉकलेट रबड़ वो वाला इरेजर? जिसमें हम सब दूसरे वीडियो में दिखाए थे उसको ही। ये स्पॉन्ज। ये क्या है? और भी खुलता है? हाँ, अरे हाँ, खुल गया। ये है आइसक्रीम। ये वो एकदम ओरियो बिस्किट जैसा लग रहा है, पर मुझे नहीं लग रहा कि ये ओरियो बिस्किट है। ये मेरा फेवरेट सब्जी। कौन? झूठ। ब्रिंजल। मेरा तो पनीर है। हाँ, मैं तो वो गाइस को आइसक्रीम बहुत मजाक। अच्छा था। ये क्या है? ये क्या था? ये फिश। और क्या है? और क्या है? ये है एप्पल जूस। वाह, ये है आइसक्रीम है। वाटरमेलन है वो। वाटरमेलन का फ्लेवर होगा इसमें, पर ये मुझे आइसक्रीम जैसा लग रहा है। पॉप्सिकल है ये। वाह, पॉप्सिकल। बहुत अच्छा है, जेली की तरह लग रहा है। ये क्या है? कुछ जापान। अच्छी सी फूड। सी फूड। गन। ये तुमने दीपावली में खरीदा था? ये मैंने दिवाली में लिया था। और ये दो दो ट्री सेम सेम। और क्या क्या है? ये क्या है? फ्रिज मैग्नेट था ये तो। फ्रिज मैग्नेट है। देखो पीछे मैग्नेट भी है। और क्या है? और क्या है? और क्या है? और क्या है? वाह, इसमें बहुत सारे चौक है इस अंडे में। आप इसको बच्चा समझ लीजिए, इतने सारे। और क्या क्या है? ये कैसे होता है? पता नहीं कैसे होता है। हाँ, ये ऐसे लग गया पूरा। लग गया। इसके अंदर चौक है। इसमें आप सब पैसा भी डाल सकते हैं। ये है दवाई। एक मेडिसिन किसी ने खा लिया। ये है। वाह, ये खुलता भी है अलमीरा। नहीं, नहीं खुल रहा है। खुलता हाँ, है, खुल अच्छा। गया। और क्या क्या है? चलो देखते हैं। ये और क्या क्या है? और क्या क्या है? ये मुझे भी ये खाना चाहिए। मुझे भी खाने की मन कर लो, रही खाओ है खाओ ये। खाओ खाओ। ये बियर जो ठंड में रहता है। पोलर बियर। पोलर बियर। ये मेरा पर ये खुलता नहीं है। ये पम्पकिन। और क्या क्या है? और ये है स्ट्रॉबेरी बेरी। ये है यूनिकॉर्न बैग। बैग। अच्छा है, इसमें कुछ रख सकते हैं, पर छोटे सामान। क्यूट है। पर्पल कलर का। फिर बोला। और ये भी फ्रिज मैग्नेट है। और क्या क्या है? और क्या क्या है? ये भी है एक खुलने ड्रॉअर वाला है, देखो ये इतना छोटा सा ड्रॉवर। ड्रॉअर। वाह, चलो, ये है हमारा बेड जो कि खुलता है भी है और जुड़ता भी है। और ये नल किचन का, है। हाँ, किचन का सिंक किचन है। का मुझे नीचे उसका नहीं पाइप नहीं। भी था। अरे वाह, अलमीरा कितना ये अरे ड्रॉअर वाला है। नहीं, ये अलमीरा नहीं है, फ्रिज है। ओह अच्छा। तुमने इसको उल्टा दिखा दिया माँ। ओह सॉरी। और क्या है? चश्मा।
तेन काला चश्मा तेन काला चश्मा। ये मेकअप वाला, इसमें बैटरी है। ड्रेसिंग टेबल है ना। ड्रेसिंग टेबल। इसमें तो साउंड भी बज रहा है। कार जो कि कार चलता भी है। कीरिंग, हाँ ये पीछे छोड़ने पर आगे भागता है। पॉप्सिकल। पॉप्सिकल। अंडा खाइएगा, लीजिए लीजिए। पर्पल कलर का वो भी। ये क्या है? गैस। गैस गैस खुल गया। ये आई ना, ये मिरर तुमने अपने टॉय में छुपा रखा था। ये मेरा, मैं ढूंढ रही थी इसे, पता है। एक से मैग्नीफाइंग दिखाता है और एक से नॉर्मल। बहुत अच्छा है ये। और क्या क्या है? वो मिरर मैं ले लूंगी। बाकी सारे प्लेट टॉयज भी तुम ये लेना। था। ये है हम सबका कप, प्लेट के साथ दो प्लेट है। और ये भी प्लेट कप के साथ। और ये है भुट्टा, ये टर्टल। और ये और क्या क्या है? और ये सब चम्मच। और ये है आईना। ये कितना अच्छा है। ये भी उसी तरह का है। चलो जल्दी दिखाओ। लैम्प। ये है लैंप लैंप लैंप। ग्रेप्स। ये दोनों अलग अलग पार्ट है ग्रेप्स का। एक छोटा वाला पॉटी सेट खुलता भी है। खुलता भी है। और ये है एप्पल। और ये टमाटो अब मुझे सॉस। सारे फालतू फालतू दिख रहे हैं, ज़्यादा काम का कुछ नहीं दिख रहा है। कुछ क्रीम। कुछ क्रीम है। हाँ ये कौन ये कॉम है। हेयर ब्रश। हेयर ब्रश। ये भी है चम्मच। ये क्या है? यूनिकॉर्न शार्पनर। शार्पनर नहीं है ये। अच्छा हाँ, शार्पनर नीचे नहीं है। शार्पनर भी है, हाँ। और क्या क्या है? कप। कप, दो कप। वाह, ये कितना प्यारा सा पर्पल सा कप है गाइस। कप पर्स। कप नहीं, ये देखो पूरे कुछ काम के हैं, कुछ तो बेकार ही हैं बिल्कुल। उधर बिल्कुल बेकार है और ये सब अच्छे हैं। ये सब किसी को खेलने के लिए दे सकते हैं हम लोग, पुराने वाले टॉयज। पुराने वाले। फिर मिलेंगे गाइस, बाय बाय।